तारिक जमील साहब के आलिम नहीं है, रायवेंट से उन्होंने डिग्री ली हुई है, आलिम दीन है। सारे देवबंदी मौलवियों ने मिलकर उतने देवबंदी नहीं किए हैं जितने अकेले तारिक जमील ने एक दिन में किए, पूरी जिंदगी में नहीं, एक दिन में। उन्होंने एक हदीस बयान कर दी, सही हदीस, मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अलीयुन मौलाहु, मौलवी उनके खिलाफ हो गए। गज़ली के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन कुन्तु मौलाहु फअलीयुन मौलाहु, जिसका मैं मौला हूँ अली उसका मौला है। और यहाँ मौला से मुराद दोस्त नहीं है, ये हम दोस्त का तर्जुमा करते हैं आका, सरदार, जिसका मैं सरदार हूँ अली उसके सरदार हैं। मैंने तारिक जमील साहब ने मुझे फोन किया ना, तो मैंने उनका कि देख लें, आप मुझे बड़ा समझाते थे ना कि उलमा के साथ चले। मैंने कहा देख लें, आपने एक बात में मुखालफत की है, आपका क्या अशर किया इन्होंने, तो मैं तो दर्जनों बातों में इनसे इख्तलाफ रखता हूँ, मुझे कैसे एक्सेप्ट करेंगे। वो मान गए कि यार वाकई